तो गाइस आज फिर ये आदमी अपनी गर्लफ्रेंड के साथ एक बहुत खतरनाक प्रैंक करने वाला है। दोस्तों ये आदमी अपनी गर्लफ्रेंड का जूस उठाता है और जूस को उठाकर इस गमले में डाल देता है। गाइस जूस को डालने के बाद ये आदमी इस ग्लास में एक स्ट्रॉ को लगाता है और स्ट्रॉ को लगाने के बाद ये आदमी वही मट्टी वाला जूस उस ग्लास में डाल देता है। भाई साहब अब ये आदमी इसी जूस को अपनी गर्लफ्रेंड को पिलाने वाला है। तो मेरे दोस्त चलिए देखते हैं कि इस लड़की का रिएक्शन क्या होने वाला है इस जूस को पीने के बाद। लेकिन उससे पहले अगर आप 100 साल जीना चाहते हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दो, और अगर आप 200 साल जीना चाहते हो तो लाइक के साथ कमेंट में अपना नाम भी लिख दो। तो गाइस ये लड़की 2-3 बार जूस को पीती है लेकिन इसको कुछ समझ में नहीं आता है कि इसका टेस्ट है कैसा। लेकिन जैसे इस लड़की को सब कुछ पता चलता है वैसे इस लड़की का कुछ ये हाल हो जाता है।